वेलकम टू आरएमसी पटना। आरएमसी पटना में आपका स्वागत है। आज मैं टाइपिंग के इवैल्यूएशन के बारे में, यानी कि टाइपिंग में कैसे इवैल्यूएशन किया जाता है और नेचर ऑफ मिस्टेक क्या होते हैं, उसी के रिगार्डिंग मैं आज बात करने वाला हूँ। ठीक है, जैसा कि आप लोगों के सामने दिख भी रहा होगा, इस तरह से मैं फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक के ऊपर आज बात करूँगा, बताऊँगा कि कैसे फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक होता है। चलिए, फुल मिस्टेक देखिए तीन तरह से होते हैं। एक तो हो जाता है हम लोगों का अनफैमिलियर वर्ड, ठीक है, और एक हो जाता है ओमिशन वर्ड, और एक हो जाता है एडिशन वर्ड, ठीक है। और हाफ मिस्टेक के अंतर्गत देखिए फैमिलियर वर्ड, कैपिटल स्मॉल का इशू और ऑर्डर चेंज का। तो चलिए मैं एग्जांपल के थ्रू आपको समझाता हूँ। जैसा कि मैंने यहाँ पे दो पैसेज ले लिया हूँ, एक यहाँ पे ऊपर मास्टर पैसेज है, ये ऊपर वाले को मास्टर पैसेज बोला जाता है, और नीचे हमारा टाइप्ड मैटर है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने रेड कलर कर रखा हूँ ताकि आप इससे आसानी से समझ सकें। जैसे यहाँ पे PART पार्ट होना चाहिए, PART, लेकिन यहाँ पे देखिए PARY है, यहाँ पे टी के जगह वाई हो गया, तो यानी कि हमारा ये अनफैमिलियर वर्ड हो गया, यानी कि हमारा फुल मिस्टेक हो गया। ठीक है, अब यहीं पे अनफैमिलियर में आ जाते हैं TOO, ठीक है। यहाँ पे 2 है, और यहाँ पे देखिए हमारा मास्टर पैसेज में TO है, यहाँ पे एक O बढ़ गया है, यानी कि T और O से ही मिलके ये भी वर्ड बना है, लेकिन एक O बढ़ जाने के चलते ये हमारा फैमिलियर इरर हो गया। तो जब फैमिलियर इरर हो जाएगा तो हमारा यहाँ पे हाफ मिस्टेक होगा, जैसा कि पीछे मैंने यहाँ बता रखा है कि फैमिलियर। चलिए अब ओमिशन वर्ड और कैपिटल स्मॉल। जैसे कि ओमिशन, यहाँ पे देखिए यहाँ पे ऑन बिहाफ होना चाहिए, यहाँ पे ऑन जो है छूट चुका है। क्या हो गया, ये वाला ऑन जो यहाँ पे टाइप नहीं हुआ, यानी कि ये छूट गया, तो ये ओमिशन इरर हो गया। जब ओमिशन इरर होगा तो इसको भी फुल मिस्टेक्स में काउंट किया जाता है। इसी के साथ यहाँ पे देखिए बोडो लैंड था, यहाँ पे देखिए बोडो लैंड की जगह F भी हो गया, और यहाँ पे D, यानी कि ये भी फुल मिस्टेक हो गया। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कैपिटल स्मॉल तो है, ये कैपिटल स्मॉल का इशू होता है यहाँ पे, तो ये हाफ मिस्टेक होता है। ठीक है, अगर यहाँ पे F की जगह हम लोग D कर देते हैं तो यहाँ पे फिर जो है ये हाफ मिस्टेक हो जाएगा। ठीक है, यानी कि कैपिटल स्मॉल का। और नेक्स्ट देखिए हम लोगों के सामने है एडिशन वर्ड, यानी कि एक वर्ड का दोबारा लिखा जाना। ठीक है, एक वर्ड का दोबारा लिखा जाना, जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नोट जो है यहाँ पे एक वर्ड था, यहाँ पे नोट जो है 2 बार टाइप हो गया, यानी कि एक नोट का एडिशन, यानी कि एक नोट बढ़ गया है। जब एक नोट बढ़ जाएगा तो ऐसी कंडीशन में हम लोगों का ये मिस्टेक जो होगा फुल मिस्टेक काउंट होगा। यहीं पे देखिए यहाँ पे हैव है HAVE, तो यहाँ देखिए HVAE हो गया, यानी कि यहाँ का ऑर्डर सिर्फ चेंज हो गया। जब हमारा ऑर्डर चेंज हो जाएगा तो ये हाफ मिस्टेक हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए फिर से मैं आपको एक बार चार्ट दिखा देता हूँ। अगर अनफैमिलियर वर्ड है तो फुल मिस्टेक, फैमिलियर है तो हाफ मिस्टेक। एवरी ओमिशन, अगर एक वर्ड छूट जा रहा है तो वो एक गलत होगा, या एक वर्ड बढ़ जा रहा है तो ये एक गलत होगा। कैपिटल स्मॉल का इशू रहेगा तो हाफ इरर होगा, ऑर्डर चेंज का इशू रहेगा तो हाफ इरर होगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो के माध्यम से समझ चुके होंगे कि हाफ मिस्टेक और फुल मिस्टेक क्या होता है। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।